कुत्ते रात के समय भौंकते या रोते क्यों हैं? जो कुत्ते रात के समय भौंकते या रोते हैं वह अपने झुंड से अलग हो जाने के बाद ऐसा करते हैं और कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं। कुत्ते को कहीं चोट लग जाए तब भी वह भौंकते या रोते हैं। लेकिन माना जाता है रात के समय कुत्ते पैरानॉर्मल एनर्जीज को फील कर पाते हैं। क्या ये बात सच है? साइंस के हिसाब से नहीं, लेकिन ये बात हजारों सालों से चली आ रही है और कुत्तों में इंसानों से 10,000 गुना ज़्यादा सूंघने की शक्ति होती है। वीडियो को लाइक करें और ऐसे वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।